जी ये देखें, ये सिलाई है, ये डिज़ाइन है। करीब करना कैसे, ये देखें ये डिज़ाइन बना रही है, ठीक है। और भी है इसी तरह से। यहाँ से इसके सारे ऑप्शन तब्दील हो गए। सादा सिलाई पर रखना है तो आप यहाँ रखेंगे, डिज़ाइन कोई भी बनाना है आपने खाली ये तब्दील करना है, मशीन डिज़ाइन खुद बनाएगी, ठीक है।